तो अभी मैं भागसुनाग टेम्पल की तरफ ट्रैक कर रहा हूँ। एज यू कैन सी वहाँ पर है वाटरफॉल, और मेरे साथ मेरे पुराने फ्रेंड्स मिल गए मुझे, मेरे स्कूल के सीनियर धीरज भैया और साथ में इनके दोस्त। इंट्रोड्यूस करा लो, आपका नाम? स्मर्थ, अमन, विनोद, और ये मेरा कॉलेज का दोस्त आदर्श जो मेरे साथ स्टार्टिंग से ट्रिप पे है, और एक और मेरा फ्रेंड स्कूल का जूनियर पुष्कर जो कि लोकलाइट है धर्मशाला से। तो अभी हम ट्रैक कर रहे हैं, काफ़ी लंबा, इतना लंबा नहीं है, कितना आई थिंक 1.5 किलोमीटर का होगा, है ना? 1.5 किलोमीटर का है, ट्रैकिंग है। देखो आज संडे है तो काफ़ी बुद्धिस्ट लोग कैसे पिकनिक या कपड़े वपड़े धोने आए हुए नीचे। वो लोग भी थक गए, मैं भी बहुत थक गया हूँ। अब देखते हैं और कितना है, थोड़ा सा और बच गया है। शिवा कैफ़े है, वहाँ पे हम जा रहे हैं। तो फाइनली हम शिवा कैफ़े पहुँच गए हैं। अभी हुक्का एक मंगवाया है और साथ में बाकी ऑर्डर आ रहा है सबकी। देखो कैसा था ट्रैक, सही था? इधर देख के बोल, लोग इधर देख रहे हैं, देखो सही था? थका यहाँ के थकान उतर रही है। चलो सही है। और कैसा लगा? एक क्लास। तू तो पहले भी आया है। और भाई कैसा लगा? फर्स्ट क्लास। नहीं, वो नहीं, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, वो कैसा लगा? मस्त है भाई, मस्त है, बिल्कुल सही है। तुझी दे ले। कुछ तो बेसिकली ये व्यू उसमें आएंगे तो फार्म हाउस से आया हुआ है। अभी हम डालते हैं इसमें चिली फ्लेक्स और सम ऑरिगेनो और ट्राई करते हैं। ऑरिगेनो तो ख़त्म हो गया यार, क्या करूँ, अंदर प्लास्टिक पड़ा हुआ है। प्लास्टिक भी दिया इसमें, साइड पे गिर गया। अच्छा बच गया। और ये आया हमारा चिली फ्लेक्स, कितना इतना काफ़ी है? और डालो नहीं, और डालो, और डालना भी बस ठीक है, डाल देना यार। अभी ये डालेंगे। और ये हमारा तबास्को, ये नहीं डालेंगे। नहीं थोड़ा नहीं बस। शुरू करें फिर? चलिए शुरू करते हैं। आ जाएंगे सबको, आ जाएंगे सब आ जाएंगे। वीडियो बना तो तू बाद में लेना, पहले वीडियो बना ले।
ज़्यादा खास ये इसका बेस अच्छा है बिकॉज ये वो थिन क्रस्ट जी ये वुड मतलब क्या कहते हैं उसको वुड ओवन कहते हैं फायर ओवन उसमें बनाया हुआ था क्रस्ट इसका अच्छा है लेकिन टॉपिंग देसी तंदूर पिज़्ज़ा के नाम पे तंदूरी रोटी बोलते हैं यार तो ये सेकंड थिंग ये भी टेस्ट नहीं करना है यहाँ पर कुछ तो आती है जस्ट वेस्ट ऑफ मनी इससे नीचे चल जाओ डोमिनोज में वहाँ से पैक करा के ले आना जब आओगे कैसा लगा ठीक बचे इधर कैसा लगा बताओ बेकार मतलब कैसा लगा धर्मशाली वाले बहुत मज़ा आया मुझे इनको बहुत मज़ा आया देखिए बहुत मज़ा आया इस इंसान की शक्ल देखिए इनको मज़ा आया बहुत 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 ज़्यादा फ्रेंच फ्राइज भी चेक करो ना बर्गर भी चेक करो नेक्स्ट हमारा है बर्गर फ्रेंच फ्राइज विद सम सैलेड है ना चलो ये ट्राई करते हैं धीरज भाई बर्गर कैसा है बहुत ही अच्छा है तो ये हमारा बर्गर मेरे को देखिए अंदर क्या क्या है मेयोनीज टमाटोस और ये इसको क्या कहते हैं मैं भूल गया यार स्टफिंग जो भी होगा तो आ गया हमारा मार्गरीटा पिज़्ज़ा थैंक यू भैया हेलो बोल दो सब लोगों को एक वो भैया जिन्होंने हमें बनाया Thank you everyone for the love and support for this travel log. I hope you guys enjoyed it and there are much more coming in the near future. Till then, subscribe, like the video, comment what you think about it. See you soon in the next one. Bye. Take care.